डगला है। वाह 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 वाह, क्या बात है। चलो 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 दोस्तों, आज हम इन सबको देखने वाले हैं। नए नए खिलौने आ चुके हैं। ये देखो दोस्तों, ये क्या है? ओह वाह, ये तो कार है। ओह सुपर कार, रेसिंग कार। चलो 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 चलाते। ओह ये देखो, और आगे देखते हैं हमारे पास क्या है दोस्तों। ओह ये तो ट्रक है। वाह क्या बात है ना? बहुत ही बढ़िया दोस्तों, कितना बड़ा वाला है ट्रक, है ना दोस्तों। चलो चलो चलो, इसको भी ड्राइव करके देखते हैं। और ये रिटर्न ले ली और ये गया आगे। वाह क्या बात है। और आगे देखते हैं हमारे पास नया नया क्या क्या खिलौना है। ओह वाह, ये देखो, ये तो येलो कलर का है। ओह ये तो रोलर है जो कि रोड बनने के लिए काम आता है। वाह क्या बात है। ओह ये तो राउंड भी उठाता है। क्या बात है। ये देखो, ओह ये तो ऊपर नीचे भी होता है। क्या बात है। चलो चलो चलो, इसको भी चला दे। ओह ये तो स्टंट करता है। ओह इन सबको हम लाइन में रख देते हैं। ठीक है दोस्तों, क्या बात है। ये देखो, तीनों के तीनों आ चुके हैं। और आगे हम देखने वाले हैं हमारे पास क्या क्या है। ये तो देखते रहिए और जल्दी से सब्सक्राइब कर दो दोस्तों। ओह वाह, ये देखो, ये तो बाइक है। क्या बात है ना? बहुत ही बढ़िया। ओह इसके 2 टायर एक्स्ट्रा है। ओह यानी कि 4 व्हील्स है। ओह गिर गई भैया। चलो चलो चलो, सीधे रख देते हैं। ये रही हमारी लाइन में। वाह क्या बात है। ओह यहाँ पर देखो दोस्तों, वाह ये तो हेलीकॉप्टर है। क्या बात है। चलो चलो चलो, इसको भी हम उड़ाते हैं। ओह ये रिटर्न लेके ये चला आगे। वाह क्या बात है। इसके पंख तो देखो दोस्तों, कितने बढ़िया लग रहे हैं, है ना। ओह ये देखो दोस्तों, वाह है ना, बहुत ही सुंदर। अरे भैया एक्सीडेंट कर दोगे क्या यार। चलो चलो चलो, यहाँ पर पार्किंग में खड़े हो जाओ। और आगे देखते हैं हमारे पास क्या आने वाला है, नया नया टॉयज। ओह वाह, ये देखो, ये तो जेसीबी है। वाह ये देखो दोस्तों, क्या बात है ना, बहुत ही बढ़िया। ओह ये देखो, ओह ये तो आगे पीछे भी होता है। वाह, और आगे वाला तो ओह ये देखो, इसके टायर कितने बढ़िया है। ओह ये तो ऊपर नीचे भी होता है। वाह क्या बात है। ये देखो दोस्तों, चलो चलो चलो, इसको भी हम यहाँ पर रख देते। तो नहीं यार, ट्रक को टच हो चुका है। आगे हो जाओ भैया यार। चलो चलो आगे देखते हैं हमारे पास क्या है। ओह वाह, ये देखो, ये तो व्हाइट कलर की कार है। ओह ये तो पुलिस की गाड़ी है। क्या बात है ना, बहुत ही बढ़िया। ओह इसकी सीट्स तो देखो दोस्तों, यानी कि स्टील की लग रही है। क्या बात है। ओह इसके ऊपर रेड और ब्लू कलर का सायरन भी है। वाह क्या बात है। चलो चलो चलो, आगे देखते हैं हमारे पास क्या है। ओह ये तो ऑरेंज और रेड कलर का है। ओह ये तो डंपर है। वाह क्या बात है। ओह ये तो 2 टायर पे चलता है। ओह ये देखो दोस्तों, क्या बात है। ओह इसके सर पे टोपी भी है। वाह क्या बात है। चलो चलो, इसको भी हम लाइन में रख देते हैं। ओह और आगे देखते हैं दोस्तों। वाह अब क्या आने वाला है, देखो दोस्तों। वाह ओह ये तो रेड कलर का ट्रैक्टर है। वाह क्या बात है। ओह ये तो टेढ़ा हो चुका है दोस्तों। और देखते हैं हमारे पास क्या है। ओह ये देखो, ये इस पे लिए चढ़ने के लिए सीढ़ी भी है। वाह क्या बात है। चलो चलो चलो, ट्रैक्टर को भी चला दे। ओ नहीं नहीं, इसको हम यहीं पर ही रख देते हैं। और देखते हैं। ओह ये क्या है भैया, ये तो उल्टा हो चुका है। ओह ये तो रिक्शा है। वाह क्या बात है, जो कि सीएनजी वाली है। ओह ग्रीन और येलो कलर की। ओह इसके अंदर ड्राइवर भी है। चलो चलो चलो, आगे देखते हैं हमारे पास क्या आने वाला है। ओह वाह, ये तो एक लंबी वाली बस है। ओह कितनी सारी सीट्स हैं, देखो दोस्तों। ओह क्या बात है। चलो चलो, इसको भी हम यहाँ पर रख देते। ओह नहीं नहीं यार, एक्सीडेंट हो जाएगा यार। आप पीछे आके पार्किंग में खड़े हो जाओ दोस्तों। ये देखो, ओह कितने सारे खिलौने हो चुके हैं। और ये लास्ट वाला, क्या बात है। ये देखो, ये तो क्रेन है। वाह क्या बात है। ओह ये तो ऊपर नीचे भी होता है। ओह चलो चलो चलो, इसको भी हम यहाँ पर पार्किंग में रख देते हैं। अरे अरे गिर मत जाना भैया। ओह ये देखो, कितने सारे टॉयज आ चुके हैं दोस्तों।